पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण आज ही ले आएं। पेट सफा पहली रात से ही असर दिखाता है और इसकी आदत भी नहीं पड़ती। पेट सफा हर रोग दफा। असली इंडिया, असली मसाले यही है असली इंडिया। My university challenges me with innovation. My university connects me to the world. My university is highly ranked. Maharshi Markandeshwar deemed to be university. Think success. Think MNTU. उत्तर प्रदेश फतेहपुर जिले के खागा रेलवे स्टेशन पर 28 नवंबर 2019 को उधमपुर एक्सप्रेस गाड़ी नंबर 22,432 में सहारनपुर से प्रयागराज के लिए अपने पति के साथ यात्रा कर रही बिंदु उपाध्याय का ट्रॉली बैग खागा रेलवे स्टेशन पर ट्रेन रुकने पर चोरी हो गया था। बैग में 3 लाख नग सहित 7 लाख के सोने चांदी के गहने थे। न की लिखित शिकायत पीड़िता ने जीआरपी फतेहपुर में दर्ज कराया था। जीआरपी पुलिस ने घटना को गंभीरता से लेते हुए ट्रेन में चोरी करने वालों के खिलाफ अभियान छेड़ दिया। जीआरपी पुलिस की मेहनत रंग लाई। चोरी की घटना को अंजाम देने वाले शातिर चोर अजय कश्यप और चोरी की घटना में सहयोग करने वाली उसकी पत्नी रोशनी कश्यप को चोरी की ये गए 7 लाख के सोने चांदी के गहने व 3,02,860 रुपए नग के साथ गिरफ्तार करने में सफलता हाथ लगी। वहीं जीआरपी डिप्टी एसपी राजेश कुमार द्विवेदी ने बताया कि यह शातिर चोर है, इसका आपराधिक इतिहास है। इसके पहले भी कानपुर, फतेहपुर और प्रयागराज में चोरी के केस में जेल जा चुके हैं। वादी ने चोरी हुए माल के बरामद होने से खुश होकर 50,000 रुपए माल बरामद करने वाले पुलिस के जवानों को दिया है और पुलिस अधीक्षक की तरफ से भी 25,000 रुपए के इनाम की घोषणा की गई है। फतेहपुर खागा से संवाददाता हरिओम दिवाकर की रिपोर्ट। उधमपुर एक्सप्रेस में एक ट्रॉली बैग चोरी होने की घटना घटित हुई थी। इस घटना से रिलेटेड 2 लोगों को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से जो चोरी है 3 लाख का पूरा नगद और करीब 7 लाख रुपए की ज्वेलरी बरामद की है। इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि पुलिस द्वारा ये सारा कार्य मैनुअली किया गया है और घटना को मैनुअली अनावरण करके गिरफ्तारी करके बरामदगी की है। इससे पहले भी कोई घटना को ये अंजाम दे चुके हैं ट्रेन में? हाँ, इससे पहले करीब आधा दर्जन घटनाओं को ये कानपुर से और खागा से और प्रयागराज से बंद हो चुके हैं। जो वादी थे सर, वो कहाँ से कहाँ यात्रा कर रहे थे? वो कहाँ? वादी ये 27 नवंबर को उधमपुर एक्सप्रेस में सहारनपुर से प्रयागराज की यात्रा कर रहे थे। खागा में उस समय ट्रेन कुछ समय के लिए किसी कारण से रुक गई, उसका स्टॉपेज नहीं था और उसी ट्रेन के रुकने के दौरान इन्होंने जो हमारा ये अजय कश्यप चोर है, इसके द्वारा जो है ट्रेन का ट्रॉली बैग चुरा के और रॉन्ग साइड में ये उतर गया। महत्वपूर्ण बात ये भी है कि ये प्लेटफॉर्म साइड में ना उतर के रॉन्ग साइड में उतरे और वहीं से खागा अपना प्लेटफॉर्म पार करके निकल गए। सर, इसमें कौन कौन इसमें शामिल था? इस घटना में मुख्य रूप से एक व्यक्ति ये अजय कश्यप शामिल था और इसकी पत्नी इसका सहयोग कर रही थी। ये कैसे ये लोग चोरी की घटना को अंजाम दिया करते थे? ये लोग देखते हैं कि कोई ट्रेन रुकी हुई है, उसमें अगर कोई महिला पुरुष जो लापरवाह है या सो रहा है या कुछ कर रहा है, उसका ट्रॉली बैग चोरी कर लेते हैं या जंगले के पास में रहे कि किसी का मोबाइल चार्जिंग पे लगा हुआ है तो उसको निकाल लेते हैं। जो वादी हैं वो क्या कहीं जॉब करते थे? ये वादी इस मुकदमे के जो हैं ये कोऑपरेटिव से रिटायर हैं, सहारनपुर में सर्विस करते थे और इनके द्वारा अपनी जो संपूर्ण बरामदगी हुई है, अभी आप इनसे बात करेंगे, इनको पुलिस अधीक्षक रेलवे के नाम से इनके द्वारा एक 50,000 रुपये का पुलिस कर्मियों को पुरस्कृत करने के लिए पब्लिक रिवॉर्ड दिया गया है चेक से। पुलिस की तरफ से पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा अभी 25,000 रुपये का चेक 25,000 रुपये का नगद पुरस्कार दिया गया है और इसके अलावा सर ने कहा है कि मैं इसमें उच्चाधिकारियों से और अधिक रिवॉर्ड की संस्तुति करूंगा। सर, चोरी गए जो ये जेवरात है ये कहाँ से बरामद हुए? चोरी गए जेवरात ये अजय कश्यप और उसकी पत्नी के कब्जे से बरामद हुए। कल सर 2 सराफा व्यवसायी भी खागा कस्बे से उठाए गए थे। पूछताछ तो बहुत सारे लोगों से किया गया है। तो घटना के अनावरण में कम से कम इसमें 20 लोग उठाए गए हैं, जिसमें व्यवसायी भी थे, शराब भी थे, जिसमें चोर भी थे और जिसमें एचएस भी थे। मैंने बताया अभी आपको कि यही केवल एक ऐसी घटना है जो मैनुअली वर्कआउट हुई है। तो जानकारी सर ये आ रही है कि वो सराफा व्यवसायी के यहाँ चोरी के गहने बेचे गए थे।
नहीं, ये कहना गलत है, लेकिन ये जरूर है कि चोरी के गहने शक होने पे या किसी भी इस तरह के व्यवसायी जो जिन पे इस तरह की रेपुटेशन है कि वो लोग इस तरह का काम करते हैं, उसे बुला के पूछताछ तो सभी से की गई है। सर ये आरोपी ने बताया था कि हम यहाँ बेचे हैं कि शक नहीं, आरोपी ने बेचने की इस प्रकरण की बात नहीं है। घटना के अनावरण से पहले पूछताछ में लोगों को बुलाया गया था। ठीक है।